दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में, और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपका फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज़ आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, तो इस वीडियो को जरा सा भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, कभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इंकरेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको उसके लिए करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिला साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ एक सेटिंग है वॉल्यूम बटन का, यहाँ देखिए मीडिया वॉल्यूम का है। इस मीडिया वॉल्यूम वाले बटन को आप जितना चाहे उतना यहाँ से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, पहला सेटिंग है। उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम बटन का है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे चेक करना है आपका मीडिया वॉल्यूम पे है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, आ जाना है आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर। जब एडिशनल सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी, इसके अंदर आना है। जब इसके अंदर आएंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मोनो ऑडियो के नाम से, ये सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को ऑन कर देना है। जब इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपकी फ़ोन का आवाज़ है ना, वो काफ़ी ज़्यादा इंकरेज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये दूसरा सेटिंग है। अब हम आपको तीसरे और चौथे नंबर की जो सेटिंग बताने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से बैक जाना है। होता क्या है दोस्तों, हम सबके फ़ोन के स्पीकर जब नया में था तो सही से बजता है, धीरे धीरे पुराना हो जाता है, यहाँ स्पीकर में कचरा या डस्ट घुस जाता है। तो आपको घर पे आपको एक सुई ले लेना है, आलपिन, उसको लगाकर इस तरीके से साफ़ कर लेना है। हॉल में देखिए इस तरीके से साफ़ कर लेना है। यहाँ अगर साफ़ कर देंगे तो आपके फ़ोन का स्पीकर काफ़ी ज़्यादा सही हो जाएगा। अगर दोस्तों अभी भी आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ तेज़ नहीं हो रहा है तो उसके लिए एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा। आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है, ठीक है। सुपर वॉल्यूम बूस्टर, देखिए ये एप्लीकेशन है, इसे ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये बटन ऑन हो जाएगा। यहाँ पे 125%, 150%, 155 मैक्स पे नहीं करना, मैक्स पे करेंगे तो आपके फ़ोन का स्पीकर फट जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अपने हिसाब से यहाँ पर स्पीकर का आवाज़ बढ़ा लीजिएगा और यहाँ प्ले करके आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों, हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे कि आप अपने फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ कैसे इंकरेज करेंगे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।